फ्रूट्स ले लो, मिक्स फ्रूट ले लो। हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? ठीक है। ये आपको देख के लग रहा होगा कि शायद मैंने कोई स्टॉल लगाया हुआ है और मैं यहाँ पे फ्रूट्स बेच रहा हूँ, मगर ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये हमारे बर्ड के बर्तन हैं जिनको रात को हमने धोया था। आजकल सर्दी है तो सर्दी में ये होता है कि हम अपने बर्तन को जो है निकाल लेते हैं और रात को पानी भी, दाना भी, और सुबह इसको वॉश करके अपने बर्ड्स को दे देते हैं। और वंस इन अ वीक ये करते हैं हम कि इसको डिसइंफेक्ट भी कर लेते हैं ब्रोमोसेप से। तो ये बर्तन मैंने धो के रखे हुए थे और अभी मैं इसके अंदर डालने लगा हूँ इनको मिक्स फ्रूट और वेजिटेबल्स, और मैं आपको दिखाता हूँ ये कितने शौक से इसको खाएंगे। इसके साथ साथ आज आपको दिखाएंगे डिटेल में अपने सारे बर्ड्स जो जिस हालत में मौजूद है, जहाँ जहाँ लगा हुआ है, वो सारे बर्ड्स आपको हम आज दिखाएंगे। क्योंकि मोस्टली व्लॉग में कोई ना कोई बर्ड रह जाता है जो दिखा नहीं सकते, तो आज के व्लॉग में आपको अपने सारे बर्ड्स भी डिटेल में दिखाएंगे। कर लेते हैं सबको सीधा, और बर्तन भी बहुत ज़्यादा हो गए हैं। खैर अभी फिलहाल इतना ही बहुत है, और इसमें हम डाल देते हैं ये थोड़ा सा मिक्स फ्रूट। आज हमारे बर्ड्स का फ्रूट है, इसमें है मगर ज़्यादा क्वांटिटी आज फ्रूट की है। सब कुछ जो है वो मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या मौजूद है। इसमें हमारे पास एप्पल है, कैरेट है, और शिमला मिर्च है, और उसके अलावा अमरूद है, इसमें थोड़ा सा अनार डाला हुआ है, और खीरा भी डाला हुआ है, और क्या डाला हुआ है जो भी देखा हो तो उसमें हमने आज भी आपको बताइए कि हम क्या डालते हैं। बस के थोड़ी चीज़ों को चेंज करने लगे ताकि बर्ड का टेस्ट भी बना रहे, आपको शौक से खाते रहे। बार बार अगर आपको बर्ड को इवन ह्यूमन को भी देंगे तो भी अपना भी बड़ा दिल कर रहा है कि हम भी फ्रूट चाट खाएं। तो फिलहाल इनको खिलाते हैं, बाद में अपने बारे में भी सोचते हैं। तो अब यहाँ आ जाते हैं, यहाँ रख लेते हैं और एक एक करके इनको लगा देते हैं।
तो अब जल्दी जल्दी से ये इनको लगा देते हैं और इसके बाद आपको दिखाते हैं अपने बर्ड। ये फॉर अ टाइम ही इनको हमने यहाँ छोड़ा हुआ था और अब इनके केज हो गया अरेंज। इनको भी आज पेयर अप करके इनके नए केजेस में शिफ्ट करते हैं। हेलो, फ्रेंड ये मौजूद है हमारा छोटू और ये भी खाने में बिजी है। कैसे पर खोल के बैठा हुआ ये। तो फ्रेंड्स इन वाले बर्ड्स को तो हमने रिंग नेक्स को तो हमने सारे लगा दिया है, फ्रूट दे दिया है। अब चलते हैं अपने सन के न्योर की तरफ। तो आप सब अपने कानों पे रखें हाथ, क्योंकि अब हम जा रहे हैं अपने सन के न्योर के रूम में।
तो फ्रेंड्स अब हम चलते हैं और देखते हैं कि हमारे सन कैनियोर्स में से, क्योंकि रिंग नेक्स को तो अभी हमने बॉक्सेस लगाए नहीं हैं, तो चेक करते हैं कि सन कैनियोर ने हमारे कोई ब्रीड की है कि नहीं की, क्या एक्टिविटी है, आपको दिखाते हैं। आई होप कि की हो, लेट्स सी। पहला बॉक्स चेक करते हैं और ये जैसे कि एक्टिविटी कर रहे हैं, ये एक्टिविटी अक्सर और बेशतर तब ही होती है जब ये अपने बॉक्स की प्रोटेक्शन मांग रहे हैं और ये अपने बॉक्स को सेव करने के लिए इस तरह से करते हैं। देखते तो बड़े अच्छे हैं। लेट्स सी कि बॉक्स में क्या है। और अभी इन्होंने लिया है शावर, तो फिलहाल तो बॉक्स खाली है, मगर यह है कि इन्होंने काफ़ी हद तक वो जो बुरादा था उसको काटा हुआ है। अब ऊपर वाला बॉक्स देख लेते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या अपडेट है। अभी इसमें भी कोई एग्स वगैरह नहीं आए। अब चेक करते हैं सबसे नीचे वाला पेयर, और यहाँ भी अभी कोई प्रोग्रेस नहीं हुई। अब चलते हैं दूसरी तरफ और उन बॉक्सेस को भी। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आपने देखा फ़िलहाल तक तो कोई भी ब्रीड नहीं हुआ पेयर, लेकिन ये है कि अलहम्दुलिल्लाह सब ने नेस्टिंग कर ली है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि जल्द ही ये अंडे उतार देंगे। तो जैसे ही अंडे उतारते हैं आपको अपडेट करेंगे, आपको दिखाएंगे कि कौन से पेयर ने कितने अंडे उतारे हैं। और आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। खुद भी देखें, औरों को भी दिखाएँ और ढेरों ढेर शेयर करें। और कोई भी सवाल हो, कोई कुछ हो, आप कमेंट्स में हमें ज़रूर बताएँ ताकि हम उसको कर सकें। लिहाजा मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में कोई नई चीज़ों के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।